Good afternoon, everyone. Hope you all are doing well. Okay, on behalf of DG Saksham family, I welcome you all on the webinar session on the topic Power of Relaxation, Strategies for Stress Management, which is very much required nowadays. With the motto, Learning for Earning, SEAMS Groups initiate DG Saksham as a skill development wing. For more details, you can visit our website www.digisaksham.com or you can directly contact me, myself, Sakshi Narayan. Without wasting any time, now I hand over the session to Mr. Shami Chakraborty to give us some knowledge on stress management. So, welcome everyone. My name is Shami, Sakshi has told. I'm into stress management for the last almost 10 to 12 years now. And it will be lovely to share my experience with all of you, how to handle stress, especially in today's environment, where because of lockdown and all those situations, whatever is happening right now around us, it too brings stress in our lives, and how to handle stress is very important. Today's world. So if I can open up the forum and ask all of you, and you can probably, if Sakshi, if you can just moderate, because I just want to start off with a question and let's see how people answer it. The question is, in a day-to-day life, how many times you experience stress in a day? I will rephrase, I will ask the question in Hindi. पूरे दिन में आपको कितने बार ऐसा फील होता है कि आप स्ट्रेस में हो? सो इफ सम ऑफ यू कैन आंसर विल बी रियली ग्रेट. तो तीन चार बार तो हो ही जाता है. तीन चार बार हो जाता है दिन में. ओके, एनीबॉडी एल्स? स्ट्रेस रिलेटेड टू वर्क, एनी काइंड ऑफ स्ट्रेस, personal stress, family stress, professional stress, whenever you feel that ki ha, I'm feeling stressful, how many times in a day? Some have written most of the time. Great. Let this be an interactive session. No, the more you interact, the more you'll be. How many of you think that he yes, because of coronavirus, that is a universal stress, I guess everybody is feeling as of today, right? So my next question is, based upon the kind of feedback I am getting, that din mein ek do baar to stress feel ho hi jata hai. Once you feel stress, what is the next thing that you do with that thing? Do you simply accept your stress, or do you have some kind of a solution with you? Agar aapko stress feel hota hai, तो आप उसको किस तरीके से ओवरकम करते हो? ओके, नो सॉल्यूशन, somebody has written. You think a lot about it, listen to music, you do Google, talk to parents, trying to figure it out. Great. Sometimes we have some kind of solutions. Okay. If our mind what do what we like the most. Good answer. That time to do other work, I think. Acha, kitne logon ko aisa lagta hai ki we need peace in our lives. I guess everybody. Shanti sabko chahiye. Aisa koi hai jisko ashanti chahiye? Sabko shanti chahiye. Yes, sir. Right? Okay. So let's understand what peace is, right, and understand what stress is.
स्ट्रेस इज नथिंग बट जब आपके नेचुरल जो आपका सेल्फ है या जो नेचुरल पैटर्न है उससे थोड़ा सा डिविएशन आता है. इट्स ऑलमोस्ट लाइक यू हैव एन हैबिट ऑफ गेटिंग अप एट 6 o'clock इन द मॉर्निंग, बट कल मैंने आपको बोला कि चलो सुबह 4 बजे उठते हैं एंड नेक्स्ट 10 days हमें सुबह 4 बजे ही उठना होगा. ये सुनते ही बहुत जनों के मन में ऐसा लगेगा कि भाई मुझसे ना हो पाएगा, ये करेक्ट और रॉन्ग? यस सर, ऐसा लगता है. राइट, अगर आपको बॉस कहता है कि आपको 12 बजे तक वो काम करके देना है एंड अचानक 5 मिनट के बाद कहता है कि नहीं इसको आधा घंटे में करके दो, राइट, सडनली यू विल फील स्ट्रेस कि जो काम के लिए पहले मेरे पास 2 घंटा था अभी अचानक टाइम कम कर दिया, आई एम फीलिंग स्ट्रेस्ड अप, राइट. सो स्ट्रेस हैज गॉट 2 dimensions. वन इज द टाइम डायमेंशन. आपसे अगर टाइम ले लिया जाता है तो अचानक आपको स्ट्रेसफुल लगता है. एग्री? टाइम की कमी की वजह से स्ट्रेस थोड़ा सा फील होता है. एग्री? वन मोर डायमेंशन इज आपकी अपने से एक्सपेक्टेशन बहुत है लेकिन आप उस एक्सपेक्टेशन तक पहुंच नहीं पा रहे हो, राइट. स्पेशली इट हैपेंस विद किड्स. पेरेंट्स जब बहुत ज्यादा एक्सपेक्टेशंस रखते हैं जस्ट उस एक्सपेक्टेशन को लिव अप करने के लिए बच्चों को स्ट्रेस फील होना शुरू हो जाता है. आप अगर एक बच्चे को कहते हो कि देखो ना फर्स्ट आना है क्लास में, इंस्टेड इफ यू से दैट कि डजंट मैटर तो लास्ट था मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता, डू यू थिंक देयर विल बी अ चेंज इन हिज बिहेवियर और चेंज इन हिज स्ट्रेस लेवल? राइट. सो बेसिकली व्हाट हैपेंस व्हेन यू फील स्ट्रेस्ड, आपके शरीर में वी विल हैव अ सेपरेट डिस्कशन ऑन ए मेडिकल लेवल ऑल टुगेदर, बट कुछ ऐसे हॉर्मोन्स या कुछ ऐसे केमिकल्स जनरेट होते हैं जो आपके शरीर के अलग अलग पोर्शंस में जाके डिपॉजिट होना शुरू हो जाता है, राइट. एंड देन इट स्टार्ट्स टू हैव एन इम्पैक्ट ऑन आवर माइंड. Gradually it starts to have an impact on our mind. आपको एक दिन कोई कहता है कि सुबह 4 बजे उठो तो आपको उतना बुरा नहीं लगता, लेकिन कंटिन्यूस जब होना शुरू हो जाता है यू स्टार्ट फीलिंग इरिटेटेड एंड वन फाइन डे आपको ऐसा लगता है कि नहीं बस बहुत हो गया. कितना ऐसा लगेगा, राइट. सो हाउ टू हैंडल स्ट्रेस, ठीक है ना. तो आज हम लोग क्या करेंगे, दिस होल सेशन विल बी डिवाइडेड इनटू 3 parts. विल हैव 15 मिनट्स ऑफ सम नॉलेज, देन वी विल हैव ए प्रोसेस ऑफ 15 टू 20 मिनट्स एंड इन द एंड वी विल टेक अप सम क्वेश्चंस. व्हाट डू यू से? 15 मिनट का थोड़ा सा नॉलेज, फिर 15 से 20 मिनट का एक प्रोसेस होगा सो दैट यू ऑल कैन एक्सपीरियंस how to handle stress and last will be some question answer sessions. Yes sir. Good to go? Yes sir. ठीक है ना. So stress को breakup करते हैं, ठीक है ना. So stress अगर देखा जाए so we will have different types of stress. एक होता है आपका personal level पे जो होते हैं interrelationships, right? एक होता है प्रोफेशनल लेवल पे, एक होता है एनवायरमेंटल लेवल पे. आज के डेट में अगर एनवायरमेंटल की बात किया जाए देन कोरोना वायरस इज वन बिग थिंग व्हिच इज एन एनवायरमेंटल थिंग. प्रोफेशनल लेवल पे आप इस टाइप से जॉब कर रहे हो एंड इन ऑल टाइप्स ऑफ वर्क देयर विल बी डिफरेंट टाइप्स ऑफ स्ट्रेस. दोज पीपल हु आर ऑन द ग्राउंड, जो लोग ग्राउंड में काम करते हैं दे विल हैव अ फिजिकल लेवल ऑफ स्ट्रेस. जो लोग जैसे कॉल सेंटर में काम करते हैं उनका स्ट्रेस लेवल डिफरेंट होगा, सीट है सब कुछ है बट कंटिन्यूअसली दे विल हैव अ फिजिकल लेवल ऑफ स्ट्रेस ऑन देयर ईयर्स, ऑन देयर आईज, ऑन देयर वोकल कॉर्ड्स, राइट. उसी तरीके से जो लोग सॉफ्टवेयर डेवलपर्स होते हैं दे विल हैव अ डिफरेंट काइंड ऑफ स्ट्रेस. सो फॉर ऑल टाइप्स ऑफ वर्क यू विल हैव वन फिजिकल stress and one mental stress.
डिपेंड्स अपॉन कि आप काम कौन सा करते हो, राइट? इफ यू कम टुवर्ड्स द पर्सनल थिंग, तो पर्सनल आपका फैमिली रिलेशनशिप्स हो या आपके वाइफ के साथ जिस तरीके से आप इंटरेक्ट करते हो, आप अपने किड्स के साथ जिस तरीके से इंटरेक्ट करते हो, आप अपने फ्रेंड्स के साथ जिस तरीके से इंटरेक्ट करते हो, उधर भी एक लेवल ऑफ स्ट्रेस होता है. मेनी अ टाइम्स इट कम्स जस्ट टू मेंटेन द रिलेशनशिप, राइट? दूसरा कि आपको लगता है कि सामने वाला आपको समझ नहीं पा रहे या आप उनको समझा नहीं पा रहे, एग्री? ठीक है ना. सो वन लेवल ऑफ स्ट्रेस कम्स फ्रॉम बैलेंसिंग ए रिलेशनशिप. एक रिलेशनशिप को किस तरीके से बैलेंस करके रख सकते हो सो दैट देयर इज हार्मनी ओवर देयर, राइट? थर्ड लेवल ऑफ स्ट्रेस दैट कम्स इज ऑन आवर द वे वी हैव डिसिप्लिन्ड आवर लाइफ. इफ देयर इज डिसिप्लिन इन आवर लाइफ्स देन देयर इज, आपका ना एक लेवल ऑफ स्ट्रेस से आप बच जाते हो, दैट इज द बॉडी के ऊपर उतना स्ट्रेस आता नहीं है. इसका मतलब है कि आप सही टाइम से सो रहे हो, सही टाइम से आप उठ रहे हो, सही खाना खा रहे हो, एंड यू हैव अ डिसिप्लिन्ड बॉडी. अगर डिसिप्लिन्ड बॉडी नहीं है देन अगेन देयर विल बी अ डिफरेंट काइंड ऑफ स्ट्रेस दैट यू विल गो थ्रू, दैट विल बी ऑन योर हेल्थ. ठीक है ना. सो वन इज ऑन द professional front, one is at the relationship front, and one is on your discipline part, right? Any questions specifically to all these three? कोई अभी कुछ पूछना चाहता है? You can type it if you want. I will just reply to it. No questions. We can go to the next thing. Wonderful. So, okay. So stress को सबसे पहले समझना हमारे लिए important है कि stress कहाँ पे आ रही है. And this whole topic of stress management doesn't work actually. स्ट्रेस को ना कभी मैनेज आप मत करना कभी भी. टाइम मैनेजमेंट होता है, दैट इज वन थिंग, ठीक है ना. बट स्ट्रेस मैनेजमेंट के जगह द टर्म दैट आई प्रेफर टू यूज इज स्ट्रेस एलिमिनेशन. सो स्ट्रेस इज समथिंग दैट नोबडी वांट्स. इट्स लाइक ए गार्बेज इन आवर सिस्टम, ठीक है ना. तो गार्बेज को आप घर के कोने में रखते हो, ठीक है, लेकिन हर दिन उसको सुबह फेंकना होता है. उस गार्बेज को मैं ड्राइंग रूम में रखूं या उस गार्बेज को मैं बाथरूम में रखूं, कोई फर्क नहीं पड़ता कि उस गार्बेज को मैं कहाँ रखूं, उसको कहीं ना कहीं एक दिन अगले दिन तो सुबह फेंकना ही होता, नहीं तो वो स्मेल क्रिएट करना शुरू कर देता है. एग्री? सो द वर्ड दैट आई प्रेफर इज नॉट स्ट्रेस मैनेजमेंट बट स्ट्रेस एलिमिनेशन. स्ट्रेस को एलिमिनेट करना है, शरीर से बाहर निकाल के फेंकना है उसको. नहीं तो जितना स्ट्रेस शरीर के अंदर रहेगा धीरे धीरे इट विल टेक द फॉर्म ऑफ सम काइंड ऑफ अ डिजीज इन द लॉन्ग रन. हाउ मेनी आर एबल टू अंडरस्टैंड दिस थिंग? स्ट्रेस को मैनेज नहीं करना है, स्ट्रेस को ग्रेजुअली हमें उसको एलिमिनेट करना है अपने सिस्टम से, राइट? ओके. Second thing that I want to talk about stress management is कि कितने जनों को ऐसा लगता है कि नहीं सर, हम लोग लाइफ में काम करेंगे तो थोड़ा बहुत तो स्ट्रेस तो आएगा, थोड़ा बहुत तो स्ट्रेस की जरूरत है. स्पेशली फॉर दोज पीपल हु आर एट अ मैनेजरियल लेवल, जिनके अंदर जिनके साथ उनके टीम मेंबर्स है, कि थोड़ा तो उनको स्ट्रेस देना चाहिए कि बिना स्ट्रेस दिए कभी कभी काम होता नहीं है, राइट? नाउ हाउ मेनी ऑफ यू कैन डिफरेंशिएट दिस टू टर्म्स दैट आई एम गोइंग टू से राइट नाउ, स्ट्रेस एंड प्रेशर?
कि स्ट्रेस इम्पोर्टेंट है कि प्रेशर देना इम्पोर्टेंट है? प्रेशर कि स्ट्रेस, विच वर्ड वुड यू लाइक टू चूज? राइट, सो प्रेशर इज यूज एट ए मैनेजरियल लेवल. आप किसी को स्ट्रेस देना चाहोगे कि आप किसी को बैलेंस्ड प्रेशर देना चाहोगे? राइट, सो मोस्ट ऑफ यू आर यूजिंग ए वर्ड कॉल बैलेंस्ड प्रेशर. सो वॉट एग्जैक्टली इज अ बैलेंस्ड प्रेशर, और ये बैलेंस्ड प्रेशर कब स्ट्रेस बन जाता है? हाउ मेनी ऑफ यू हैव एवर बीन एबल टू अंडरस्टैंड दिस थिंग? राइट, प्रेशर देना इंपॉर्टेंट है बिकॉज बिना प्रेशर के काम नहीं निकलता है. इन साइकोलॉजी दे से दैट प्रेशर इज व्हेन, जैसे टूथपेस्ट से आपको पेस्ट निकालना है तो थोड़ा सा प्रेशर अगर आप नहीं दोगे तो वो पेस्ट बाहर नहीं आएगा. सो प्रेशर देना एट टाइम्स इंपॉर्टेंट है to get some work done. There has to be some pressure, नहीं तो काम कभी कभी नहीं निकलता है. ये pressure कब stress में बदल जाता है? What is that thing that happens when pressure suddenly becomes stress? Okay, somebody has written, without pressure, anyone cannot do that work on time, correct? Anybody else who wants to share something? कि प्रेशर से स्ट्रेस कब बन जाता है, ये कब होता है? कि प्रेशर इज इम्पोर्टेंट बट प्रेशर से स्ट्रेस कब हो जाता है? When you are not able to handle it properly, okay? When pressure is beyond the human control, okay? Anybody else who wants to share something? Okay, so now when more and more pressure we give, deadline, when we do not plan our work, correct? When our mind feels burdened with pressure, okay? Wonderful. So think of a situation. I'm giving you a situation right now. I tell you ki kal subah 4 baje uthna hai aur ye activity hum log bas hafte mein ek din karenge. Only once a week we'll do this activity. सुबह 4 बजे उठ के हमें अपनी घर की सफाई करनी है. Only once a week. The other situation is, I tell you कि अब next 1 month हम लोग इस activity को करेंगे और कभी कभी हो सकता है कि हमें सुबह 3 बजे भी उठना पड़ सकता है, कभी कभी 2 बजे भी उठना पड़ सकता है, but ये continuous अब रहने वाला है. So which one sounds good? Second was, first one is dangerous, or the second one is dangerous? Once a week getting up at 4 o'clock, or daily getting up at 4 o'clock, कभी कभी हो सकता है कि 3 बजे भी हो सकता है कि 2 बजे भी हो सकता है. So the difference between pressure and stress is, pressure आप कभी कभी दो, it's okay, people can handle it. But if you continuously give pressure, then it takes a very dangerous form. Same thing, it happens with our body. If once in a while aap apne system ko bigadte ho, koi dikkat nahi hai, continuously bigadoge to system kharab hona shuru ho jata hai. Same thing with human mind, once in a while it's okay, else we start feeling stressful and then gradually system tootna shuru kar deta hai. Now think of the time when people go to, let's say they join the army. Now army is a very stressful situation. Most of us can't even think of getting into that disciplined life of army, but udhar wo log is cheez ko kis tarike se handle kar lete hain.
time management and peace of mind, exactly as an army. They are trained to handle such situation of stress, right? So one thing is, people who join army, even before they join army, they know what they are entering into. Correct? Join करने से पहले ही उनको पता होता है कि कहाँ पे वो enter करने वाले हैं. So the mind actually starts preparing them for that. It doesn't come as a shock to many of them कि हमारी life ऐसी हो गई है because they have already made a choice. So the word choice is very important. So if somebody comes with a choice, then if you put extra pressure also, he or she may be able to handle it. But if somebody is not aware about those choices, तो फिर उधर game खराब होना शुरू हो जाता है and we end up having stress. Right? Okay, so जब stress होता है, first is कि generally human beings के साथ क्या होता है कि we start ignoring it initially. ऐसा लगता है कि चल यार इसको हम manage कर ही लेंगे. And the most common things that we do is either we start initially, जैसे कुछ लोगों ने लिखा था कि हम लोग music सुनते हैं, या कुछ लोग होते हैं जो सो जाते हैं, या किसी से बातचीत करना शुरू कर देते हैं. Now you start finding ways to come out of that zone of stress. Continuously काम किया, आंखों में बहुत ज्यादा दर्द हो रहा है, 8 घंटे से लैपटॉप के सामने बैठे हैं, तो चलो कुछ देर आंख बंद करके रख देते हैं, राइट. ऑफिस में बहुत स्ट्रेसफुल हुआ तो घर आके थोड़ा सा दारू पी लिया या सिगरेट पी लिया, राइट, सिगरेट पी लिया एंड सडनली लाइक द स्ट्रेस डजंट फील दैट स्ट्रेसफुल एनीमोर, राइट. एंड होता है कि मेनी अ टाइम्स जस्ट टू एलिमिनेट स्ट्रेस यू एंड अप डेवलपिंग सम नेगेटिव हैबिट्स. हाउ मेनी ऑफ यू एग्री विद दैट? You can message me privately also. कि स्ट्रेस को हैंडल ना, मतलब लग रहा है कि स्ट्रेस को हैंडल कर रहे, लेकिन उसके चक्कर में एक नेगेटिव हैबिट डेवलप हो गया जो एक्चुअली शरीर के लिए और डेंजरस है. तो एक तरफ से तो स्ट्रेस शरीर को तोड़ रहा है, उसके ऊपर से एक हैबिट भी डेवलप हो गया जिससे शरीर और टूट रहा है. Now we're in double trouble. Right? Good. So most of you are agreeing to it. Studies have revealed that 80% of people develop bad habits. This habit of smoking, if I just talk about smoking, 80% of people, जिन्होंने school college में smoking नहीं किया लेकिन professional life में smoking करना शुरू किया, it only happened because of stress. Okay, so today we will do a small process of 15 to 20 minutes wherein कहा गया है, बहुत जगहों पे इसके ऊपर रिसर्च हुआ है, एंड पर्सनली हैव सीन द रिजल्ट्स ऑफ इट, दैट थ्रू ब्रेथ, जो आपकी सांस है, नॉट योर मदर इन लॉ, बट थ्रू ब्रेथ यू कैन manage your stress. There are multiple different ways of managing your stress, but one of the best is through your breath. ठीक है ना? तो ये breath के through से हम लोग अपने stress को किस तरीके से manage कर सकते हैं? We'll first do the process and then I will explain to you a bit about how breath plays such an important role in managing stress. So how many of you are ready for it?
10 से 15 मिनट एक रूल है कि जो मैं इंस्ट्रक्शन बोलूंगा यस योगा आल्सो हेल्प्स बट जिसको कहते हैं ना वैक्यूम वैक्यूम क्लीनिंग अगर करना है स्ट्रेस का कि 10 से 15 मिनट के अंदर शरीर से स्ट्रेस को बाहर निकालना है देयर आर मल्टीपल वेज बट अगर आप चाहते हो कि 10 से 15 मिनट का कोई एक प्रोसेस करें हम इससे अभी का अभी आपको थोड़ा सा ना फीलिंग आए कि हाँ लाइक कुछ तो है इसमें एंड आई एम फीलिंग नॉट दैट स्ट्रेस एनीमोर यस प्राणायाम हेल्प्स योगा हेल्प्स मेडिटेशन हेल्प्स एंड एट द एंड ऑफ द प्रोसेस आई विल टेल यू 4-5 थिंग्स व्हिच बेसिकली हेल्प्स ठीक है ना सो साक्षी कैन वी स्टार्ट ऑफ अच्छा कैन आई गेट ए वीडियो ऑफ एवरीबडी हु इज राइट नाउ वीडियो शेयर हो सकता है क्या इफ आई कैन सी द वीडियो स्क्रीन Please share the videos as asked by the sir. Okay. सब अपना videos on कर लीजिए mute रखना audio को बस I just want to see everybody once. So wonderful. Pranam to all of you. Okay, sir. Everybody is smiling? मेरे सेशन का एक रूल है कि भाई क्या कहते हैं दांत है तो थोड़ा सा दांत दिखाना होता है दांत अगर नहीं है तो फिर मुंह बंद रख सकते हो ना स्ट्रेस मैनेजमेंट सेशन में द इम्पोर्टेंस ऑफ टीथ इज वेरी इंपॉर्टेंट अगर दांत वांत नहीं है तो फिर थोड़ा सा मुंह बंद रख सकते हो अगर है तो दिखाने का कंजूसी ना करें अच्छा आपको ये पता है कि एक बच्चा जब 2 या 3 साल का होता है तो वो दिन में कितने बार हंसता है एक बच्चा दिन में कितने बार हंसता है एनी आइडिया 2 या 3 साल का बच्चा कहते 300 to 400 टाइम्स इन अ डे 300 से 400 बार वो हंसता है जी ठीक है ना उसके बाद जब बच्चा थोड़ा सा ग्रो होके जब वो 10-12 साल का हो जाता है तो कितने बार हंसता है कम होगा 50 से 60 बार दिन में जी जब कॉलेज में आ जाता है तो कितने बार हंसता है और भी कम होगा तो कहते हैं 10 से 12 बार जी फिर जब ऑफिस में आ जाते और शादी हो जाती है तो कितने बार हंसता है और कम हो जाएगा तब जोक चाहिए होते हैं हंसने के लिए शादी के बाद बिल्कुल भी नहीं हाँ शादी के बाद बिल्कुल भी नहीं करेक्ट है करेक्ट है जी जी ऐसे करते करते जब 50-60 साल के हो जाते तब कितने बार हंसते दिन में तब दिन में नहीं हंसते जब वो चांद फुल निकलता है ना फुल मून तो तब हंसते तो पार्क में जाके हंसना पड़ता है हाँ तब आर्टिफिशियल वो ना लाफ्टर क्लब ज्वाइन करना पड़ता है ठीक है ना और फिर एक ऐसा स्टेज आता है जब हंसी खत्म ही हो जाती है उसके बाद ना लाफ्टर क्लब चलता है ना कुछ चलता है कितनी भी आप क्या कहते हैं मजाक उड़ा लो लेकिन वो हंसी बाहर नहीं निकलती है इवन बर्थडे में भी नहीं निकलती है हंसी बाहर राइट सो अगर हंसना भूल गए तो मतलब मान के चलो कि लाइफ में बहुत स्ट्रेस है ना कभी कभी ऐसा लगता है कि बाप रे हंसी तो वंस एक बार मैं जापनीज लोगों का सेशन ले रहा था तो जापनीज लोग हंसते बहुत कम है तो जैसे ही मैंने इनको बोला कि भाई ऐसे हंसना है तो सारे कहते हैं भाई दिस इज नॉट इन आवर कल्चर एनीमोर अगर आप देखोगे जापनीज लोग हंसते नहीं है ऐसे किसी आप में से किसी ने किसी जापनीज के साथ इंटरेक्शन हुआ है Anyone who has interacted with the Japanese?
somebody has written agree, you will never see them smiling. Yeah, na? So smile. Okay, na? It is very important. And when you smile, that is one exercise. This is 46 muscles ek saath relax hote hain. जी जी ठीक है ना. एंड एट द एंड आई विल टेल यू द इम्पोर्टेंस ऑफ स्माइल. जब ये सेशन खत्म होगा आई विल टेल यू द इम्पोर्टेंस ऑफ स्माइल. ठीक है ना. ओके सो स्माइल इज नॉट सपोज टू बी टेकन व्हाइल टेकिंग ए सेल्फी ओनली. ठीक है ना. स्माइल का एक डिफरेंट डायमेंशन है अपने लाइफ में. ठीक है. तो क्या करना है कि सबको सीधा बैठना है या ऐसे पोजिशन में बैठ जाओ सो दैट यू आर फीलिंग रिलैक्स्ड. ठीक है ना. बस लेटना मत. बहुत लोगों ने अपने वीडियो म्यूट किया हुआ है ना. आई होप नोबडी इज लाइंग डाउन. ठीक है ना. सो यू सेट स्ट्रेट. ठीक है. एंड यू हैव टू क्लोज योर आईज फॉर द नेक्स्ट 10-15 मिनट्स. ठीक है. यू हैव टू क्लोज योर आईज एंड जस्ट फॉलो माय इंस्ट्रक्शंस. इसका इफेक्ट तभी पता चलेगा जब आप मेरे पूरे इंस्ट्रक्शन को अच्छे से फॉलो करोगे. इट विल बी वेरी सिंपल इंस्ट्रक्शंस. ठीक है ना. एंड देन व्हेन आई से टू यू कि ओपन योर आईज देन यू कैन ओपन योर आईज. ओके सो लेट्स स्टार्ट. आंखें बंद. और एक लंबी गहरी सांस लीजिए. एक लॉन्ग डीप ब्रेथ इन. अपने लंग्स को सांस से फिल कर दीजिए. एंड ब्रीद आउट फ्रॉम योर नॉस्ट्रिल्स आराम से. टेक ए लॉन्ग डीप ब्रेथ इन. फिर से एंड ब्रीद आउट फ्रॉम योर नोज. Take another deep breath in. This time when you are breathing, have a big smile in your face. Only I can see, nobody else can see you. Have a big smile in your face and breathe out. Saans chhodna mat bhulna. Aur jab main saans ki baat kar rahi hu to mother in law ko to galti se bhi mat yaad kar rakhna. I'm talking about your breath. Now take a deep breath in. लंबी गहरी सांस अंदर. नाउ एज यू ब्रीथ आउट फ्रॉम योर माउथ. मुंह से हवा को छोड़िए. टेक अनदर डीप ब्रेथ इन एंड मुंह से छोड़िए. नाउ ट्राई टू रिलैक्स योर शोल्डर्स. ट्राई टू रिलैक्स योर शोल्डर्स. Keep breathing normal breaths and try to relax your shoulders. Gardan ko dhila choriye. Try to relax your right arm. Left arm. Try to relax your eyes. And whatever thoughts are coming, let it come. Now take another deep breath in. And breathe out. Now try to relax your legs. Your right leg. Left leg, the whole body. Aankhe band hi rakhiye. Have a gentle smile in your face. Keep breathing.
अटेंशन टू योर फ्लो ऑफ ब्रेथ. जो नॉर्मल सांस लेते हैं बस सांस के प्रति ध्यान ले जाइए. Without smile, don't forget your smile. Now become aware of earth. मिट्टी के प्रति ध्यान ले जाए. And just think, all your thoughts are getting buried. मिट्टी के अंदर, जमीन के नीचे सारे आपके thoughts दब गए हो. जैसे मिट्टी ने आपके सारे थॉट्स को अपने साथ ले लिया हो. ऑल योर थॉट्स आर गेटिंग बरीड इनसाइड द अर्थ एंड यू फील एम्प्टी फ्रॉम इनसाइड. जस्ट हैव दिस स्मॉल फीलिंग कि आपके जितने भी थॉट्स है, स्ट्रेस है, प्रेशर है, वो मिट्टी के अंदर जा चुका है. द अर्थ इज टेकिंग केयर ऑफ इट. नाउ बिकम अवेयर ऑफ वॉटर. पानी के प्रति ध्यान दीजिए. एक लंबी गहरी सांस अंदर और बाहर. एक और लंबी गहरी सांस अंदर और बाहर. थिंक ऑफ वॉटर. पानी के प्रति ध्यान दीजिए और ऐसे सोचिए कि जैसे बारिश हो रही है वैसे पानी के स्रोत में, जैसे नदी है या बारिश हो रही है, सारे आपके थॉट्स उसमें पानी आके लेके चला जा रहे हैं. एंड इट इज क्लींजिंग यू फ्रॉम इनसाइड. ए गश ऑफ वाटर हैज कम एंड इट हैज टेकन अवे ऑल योर थॉट्स एंड यू फील एम्प्टी फ्रॉम इनसाइड. जस्ट थिंक ऑफ द एलिमेंट वाटर. The water is cleansing you from inside. Now think of the element fire. Agni ke prati dhyan dijiye. And just feel as if all your thoughts, problems are getting burned in the fire element. Agni ke prati dhyan dijiye. Just think of the element fire. Now that everything is burned, you are empty from inside. Feel that emptiness. Take a deep breath in and breathe out. Take another deep breath in and as you breathe out, relax your body. Shareer ko dheela chhore. Now think of air element. Hawa ke prati dhyan dijiye. And just think that a gush of air has come and it has taken away all your pain, sorrows, stress, and you're feeling empty from inside. जैसे हवा का एक झोंका या तूफान आया
just think of the air element. आंखें बंद ही रखिए. Take a deep breath in and breathe out. And now think of the sky element, Akash. This is the emptiness. And just think all your thoughts, problems are getting dissolved in the space element. And you feel empty from inside. Take a deep breath in and breathe out. Take another deep breath in and breathe out. Now become aware of the seat on which you are sitting right now. Become aware of your legs, and the whole body. Just become aware of the whole body. Take another deep breath in and breathe out. And whenever you feel comfortable, जब भी आपको मन करता है, धीरे से अपने आंखें खोल सकते हैं. धीरे से अपने आंखें खोल सकते. राइट. सो हाउ मेनी ऑफ यू फीलिंग गुड? यू कैन रेज योर हैंड. आई कैन सी यू कैन रेज योर हैंड. यू कैन डू अ टाटा टाइप ऑफ थिंग. आप लोगों को अच्छा लगा? जी. अच्छा, कितना देर किया हमने ये? 15-20 मिनट्स. राइट. सो दिस इज कॉल्ड स्ट्रेस एलिमिनेशन. ऐसे बहुत सारे अलग अलग प्रोसेस है. यू कैन कॉल इट मेडिटेशन, यू कैन कॉल इट डीप ब्रीथिंग एक्सरसाइजेस. सो देयर आर मल्टीपल टेक्निक्स थ्रू विच आप अपने शरीर के अंदर जो स्ट्रेस होता है. किसी ने लिखा, फॉर अ मोमेंट आई फेल्ट फ्लोटिंग इन द एयर. यस, शरीर हल्का फील होना शुरू हो जाता है, मन हल्का हो जाता है. कभी कभी होता है ना, बोझ को इतना देर तक पकड़ के रखा है तो फिर जब वो फाइनली निकलता है तो ऐसा लगता है कि हाँ, खाली हो गया है ना. सो इन टुडेज वर्ल्ड, आज के टाइम पे स्पेशली, जब इतना सारा जो हम लोग एक पैंडेमिक से जो गुजर रहे हैं, बहुत इम्पोर्टेंट है कि हम अपने शरीर और मन का ध्यान रखें. राइट. और स्ट्रेस क्या होता है, अगर हम इसको एलिमिनेट ना कर पाए तो फिर अगर हमारे अंदर स्ट्रेस हो जाता है तो सबसे पहले शरीर थोड़ा सा डिटोरिएट होना शुरू हो जाता है और फिर हमारे आसपास के जो लोग हैं उन पे ये इम्पैक्ट आना शुरू हो जाता है. तो आपके घर में आप सोचिए कि कोई है जो हर समय स्ट्रेस में रहता है, तो आपको कैसा फील होता है? बुरा लगता है ना. और कभी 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 तो क्या, मैं तो हर समय कहता हूँ कि जो होता है ना एंगर, एंगर के पीछे 90% टाइम स्ट्रेस ही होता है. वो स्ट्रेस एज एन एंगर ही निकलता है. एंगर के अलग अलग रीजन है, बट वन ऑफ द मेजर रीजन फॉर एंगर इज स्ट्रेस, है ना. तो स्ट्रेस कंट्रोल में अगर रहता है, या स्ट्रेस की स्ट्रेस को अगर आप समझ सकते हो, स्ट्रेस को आप एलिमिनेट कर सकते हो, तो इससे बहुत सारे बेनिफिट्स हैं. वन ऑफ द बेनिफिट्स इज यू
हैव क्लैरिटी ऑफ माइंड, आपका वर्क के प्रति जो आपकी एफिशिएंसी होती है वो इंक्रीज होती है, आप अपने रिलेशनशिप्स को अच्छे से हैंडल कर सकते हो, आप बहुत ज्यादा स्किलफुल हो जाते हो. सो स्ट्रेस इज लाइक एन एडेड प्रेशर ऑन आवर सिस्टम. सो इट इज लाइक आप काम कर रहे हो लेकिन ना 10 किलो का एक सामान उठा के बैठे हुए हो अपने साथ. तो आपकी जो परफॉर्मेंस की जो एबिलिटीज होती है वो धीरे धीरे खत्म होनी शुरू हो जाती है. स्ट्रेस अगर बहुत ज्यादा है तो आपका डिसीशन मेकिंग एबिलिटीज में भी इम्पैक्ट आना शुरू हो जाता है. आप किस टाइप का डिसीशन लेते हो या आप क्या चॉइसेस लेते हो उसमें एक इम्पैक्ट आना शुरू हो जाता है. स्ट्रेस में अगर आप बहुत टाइम रहते हो, तो एज ऑफ टुडे देयर आर थिंग्स कॉल्ड लाइफस्टाइल डिजीजेस जो आ चुकी है. You will suddenly see people are having at a very young age blood pressure, cholesterol, BP, and doctors have said that ki bahut kuch to apne khan paan se related hai lekin bahut sara cheeze stress se bhi related hai, hai na. So the whole idea of stress management or the elimination, jisko main kehta hu, it is to have a healthy body and a healthy mind. एंड स्ट्रेस में जो लोग बहुत टाइम रहते हैं तो धीरे धीरे ना वो उनके माइंड पे भी इम्पैक्ट आना शुरू हो जाता है. आपके बातचीत करने के ढंग में इम्पैक्ट आना शुरू हो जाता है. हंसना भूल जाते हैं. जो लोग हंसना भूल चुके हैं कहीं ना कहीं मान के चलो कि थोड़ा सा स्ट्रेसफुल लाइफ आप जी रहे हो, है ना. अच्छा, आप सबसे एक रिक्वेस्ट है, एक फीडबैक फॉर्म शेयर किया जाएगा, उस फीडबैक फॉर्म को आप फिल कीजिए और जितना उसमें अच्छे से वो सारे फीडबैक्स हम लोगों के पास आएगा. एनीथिंग दैट यू वांट टू शेयर ओवर देयर, जो आप इधर शेयर नहीं करना चाह रहे तो उधर प्लीज कीजिए, ठीक है ना जी. ओके, सो लास्ट के जो 15 मिनट्स है, आई वॉन्ट यू गाइज टू आस्क सम क्वेश्चंस टू मी जिसका मैं आपको आंसर दे सकता. कुछ कुछ तो चीजें मैंने बताया, एक प्रोसेस आपने एक्सपीरियंस किया, बट द लास्ट पार्ट ऑफ दिस सेशन आई वांट यू गाइस टू आस्क सम क्वेश्चंस टू मी. सो यू कैन आस्क एनी क्वेश्चन रिलेटेड टू दिस सब्जेक्ट टू मी राइट नाउ एंड आई विल बी मोर देन हैप्पी टू आंसर. Anybody who wants to ask any question? No, sir. Are tension and stress alike? Yes. Synonyms. अब देखो ना, टेंशन किस बात पे होती है. टेंशन भी एक टाइप का स्ट्रेस ही है. तो आपका टेंशन किन चीजों पे होता है? लेट्स से क्लासिकल एग्जाम्पल है कि मेरे बेटी की शादी कब होगा, राइट. सो when does thought become tension? It is like ki when you continuously think about a single thought jiska aapko answer nahi mil raha hai. aapne socha tha ki 25 saal ke umar mein beti ki shaadi ho jayegi, ab nahi ho rahi hai. fir question aa jata hai kab hogi, kab hogi, kab hogi, kab hogi, kab hogi, kab hogi. jaise ye repetitive form ho jata hai to ye tension ban jata hai aur fir finally wo stress ban jata hai. एग्री. तो क्या होता है कि टेंशन इज लाइक कि, तो इस तरीके से मैं बताता हूँ कि स्ट्रेस होता है कि जो आपको बाहर से मिलता होता है, टेंशन होता है कि जो आप अपने ऊपर ले लेते हो. कुछ लोगों को हर चीज के ऊपर टेंशन हो जाता है. अभी जैसे लॉकडाउन के समय आपने देखा होगा लोग किस तरीके से दुकान की तरफ जब भी कोई एक अनाउंसमेंट होता है आउट ऑफ द वे, क्यों? इमिडिएटली टेंशन हो गया. Second thing is you feel tension when you think you don't have a solution to it. So tension or problem kind of same hi hai. Aapke paas solution nahi hai to aapko wo tension feel ho raha hai. Aapke paas solution hota to aapko wo tension nahi feel hota. To har samay yaad rakhna ki everybody's life is different. Everybody's life is different. Na generalize mat kijiye kabhi.
एक जने का क्वेश्चन है, आई हैव अ क्वेश्चन, डोंट द स्ट्रेस फ्री सिचुएशन लीड्स टू केयर फ्री नेचर ऑफ ह्यूमन बीइंग्स, सो इन अ वे स्ट्रेस इज गुड टू पुश पर्सन बियॉन्ड हिज लिमिट, यस, सो इट इज लाइक स्ट्रेस में प्रेशर, अब प्रेशर दीजिए, प्रेशर इज इम्पोर्टेंट, बट स्ट्रेस इज लाइक द नेगेटिव फॉर्म ऑफ व्हाट यू वांट टू एक्सप्रेस, प्रेशर इज द करेक्ट फॉर्म, स्ट्रेस इज द नेगेटिव फॉर्म. आप खुद ही मन से पूछिए, मैं किसी को प्रेशर दूं या मैं स्ट्रेस दूं, प्रेशर भी इट इज लाइक नॉट कंटिन्यूअस बट वंस इन अ व्हाइल यू कैन गिव प्रेशर, कंटिन्यूअसली प्रेशर दोगे तो वो फिर स्ट्रेस में हो जाता है, एंड प्रेशर इज इम्पोर्टेंट, किसी को कंफर्ट जोन से बाहर निकालना है तो उसको प्रेशर देना होगा, उसके लेवल को इंक्रीज करना होगा. तो जैसे स्पोर्ट्स पर्सन होते हैं तो जो कोच होता है वो कहते हैं कि आज अगर तुमने 20 पुशअप्स किए तो कल तुम्हें 25 करना होगा, उसके अगले दिन तुम्हें 30 करना होगा, तो डेली वो ग्रेजुअली उस चीज को इंक्रीज कर रहे हैं, राइट? सो प्रेशर इज इम्पोर्टेंट टू एनहांस योर एबिलिटीज, स्ट्रेस इज समथिंग दैट डिक्रीजेस योर एबिलिटी एट द एंड. हाउ टू हैंडल फ्रस्ट्रेशंस, इट इज जस्ट लाइक द स्ट्रेस और बिकॉज ऑफ स्ट्रेस. फ्रस्ट्रेशन इज वेरी सिंपल थिंग, व्हेन समबडी इज नॉट एबल टू अंडरस्टैंड यू और यू आर नॉट एबल टू मेक समबडी अंडरस्टैंड, देन यू फील फ्रस्ट्रेटेड. तो फ्रस्ट्रेशन आपको कब होता है? इफ द पर्सन इन फ्रंट इज नॉट बीन एबल टू अंडरस्टैंड यू और यू आर नॉट एबल टू मेक दैट पर्सन अंडरस्टैंड, इसमें थर्ड आता है व्हेन यू फील दैट कि सम वर्क नीड्स टू बी डन लेकिन वो हुआ नहीं, या आपके हिसाब से वो नहीं हुआ. सो फ्रस्ट्रेशन इज, इसको आप एक बार समझना, फ्रस्ट्रेशन इज व्हेन यू थिंक यू आर नॉट इन कंट्रोल ओवर द सिचुएशन. Right, and also know that not everything will be in your control. क्या आप अपने body को control कर सकते हो? We don't even have the control over our own body. It is aging. क्या आप उस चीज को रोक सकते हो? Ultimate truth है. So certain things you can control, certain things you simply have to let go. And there is a beautiful thing that I have read somewhere. He gives space for imperfections in your life. आप अपने जिंदगी में imperfections का भी space रखना, mistakes का भी space रखना, and then you will see that in that particular space people are evolving or you are also evolving. 10% का mistakes. So let's say if I give my team member some task. नेचुरल होता है, एक्सपेक्ट एवरीबडी टू डू इट इन द करेक्ट वे. मैं चाहता हूं कि सब लोग एकदम सही करके थे. डस स्ट्रेस इज डिफरेंट फ्रॉम डिसएग्रीमेंट, रिएक्शंस और नेगेटिव थॉट्स. सी, डस स्ट्रेस इज डिफरेंट फ्रॉम डिसएग्रीमेंट. ओके, सो एग्रीमेंट और डिसएग्रीमेंट इज बेस्ड ऑन टू थिंग्स. फर्स्ट इज परसेप्शन एंड सेकेंड इज नॉलेज. डिसएग्रीमेंट दो चीजें से ही होती है, एक होती है परसेप्शन और एक होती है नॉलेज. सो आई हैव नॉलेज ऑन सर्टेन थिंग्स, द अदर पर्सन डजंट हैव, देयर कैन बी डिसएग्रीमेंट, राइट? रिएक्शन और नेगेटिव थॉट्स आर टू डिफरेंट थिंग. स्ट्रेस से नेगेटिव थॉट्स बहुत आ सकते हैं. अगर आप बहुत स्ट्रेस में हो तो पॉजिटिव थॉट आने के चांसेस बहुत कम ही है, चांसेस है कि नेगेटिव थॉट्स ही आए. Sir, can we avoid to make our friends not to feel frustrated just because I am not able to make him understand? See, somebody else feeling frustrated, you may not have control over that. You can have control over your frustrations. Somebody else getting frustrated is uska problem hai wo. Apna nahi hai. But if you can understand that person's behavior, कि किस वजह से उसको frustration आता है, and then you modify your behavior to that, then it can be a solution.
बट नॉट रिकमेंडेड। राइट, किसी को फ्रस्ट्रेशन आता है ना, सब तक कंट्रोल करोगे, लेकिन हाँ ये अगर समझ में आ जाए कि क्यों उसको फ्रस्ट्रेशन आता है और अपने आप को थोड़ा सा मॉडिफाई किया ना, ताकि दैट पर्सन इज इन पीस। फ्रस्ट्रेशन मीन्स द अदर पर्सन इज नॉट फीलिंग पीसफुल, तो मन से अगर थोड़ा सा ना कंपैशन आ रहा है कि यार ये तो बहुत फ्रस्ट्रेटेड फील होता है, तो चलो मैं अपने बिहेवियर को बस इसके लिए थोड़ा सा मॉडिफाई करता हूँ सो दैट ही कैन बी पीसफुल, तो वो चल सकता है। बट डोंट ट्राई टू डू इट फॉर एवरीबडी, तो फिर अपना बिहेवियर चेंज हो जाता है पूरा। यू बी व्हाट यू आर, राइट? सो लेट अस डू वन फाइनल प्रोसेस, ठीक है ना, एंड देन यू कैन शेयर योर क्वेश्चंस, यू कैन हैव अ डिफरेंट सेशन ऑल टुगेदर। सो फाइनल प्रोसेस करें, सब अपने वीडियोस को एक बार ऑन कर सकते हैं। ओके सर, इफ यू कैन टर्न ऑन योर वीडियोस। ओके सर, ओके, राइट। सो आई वाज टेलिंग अबाउट द लास्ट प्रोसेस ऑफ द डे, ठीक है ना, तो इसको ऑनेस्टली करना, ठीक है ना, जो मैं इंस्ट्रक्शन दे रहा हूँ उसको आप एकदम ऑनेस्टली करना। सबको आ रही है वॉइस, क्लियर है सबके लिए, राइट? जी। ओके, सो व्हाट यू नीड टू डू, रेडी, बस दो मिनट का प्रोसेस है, नॉट इवन टू मिनट्स, वन एंड हाफ मिनट्स में हो जाएगा। सो व्हाट यू नीड टू डू कि आपको ना मुंह लटकाना है, जैसे स्माइल करने को बोलते हैं तो स्माइल करने के एकदम ऑपोजिट करना है, मुंह एकदम लटका दो, एकदम गुस्से वाला शक्ल बना दो, एकदम मुंह लटका दो, लटका दिया मुंह, एकदम मुंह लटका दो, हंसना तो है ही नहीं, एकदम मुंह लटका दो, ग्रंपी इसको कहते हैं। और सोचो कि आपने 1 करोड़ रुपए जीत लिए हैं, हंसना नहीं है गलती से भी, मुंह लटकाओ, अच्छे से मुंह लटकाओ और सोचो कि तुमने 1 करोड़ रुपए जीत लिए, सोचना है बस। और जो तुम्हारा बॉस है उसने एक BMW का कार भी गिफ्ट कर दिया, मुंह लटका लो, मुंह लटका लो, सोचना नहीं है, ठीक है ना। अच्छा, अब कितने जनों को मतलब एक अंदर से स्माइल आ रही है कि काश ये सच हो जाए जी, एक बार हाथ ऐसे हिला के बताना कितने जनों को ऐसा लग रहा है कि नहीं यार बड़ा डिफिकल्ट काम है, ऐसा स्माइल करने दो ना, ठीक है ना। अब जरा स्माइल करना सब लोग, अच्छे अच्छा वाला स्माइल देना, और ये सोचो, बस सोचना है, ठीक है ना, बस सोचना है, ठीक है ना, स्माइल करो अच्छे से, स्माइल करो अच्छे से, बस ये सोचना है कि कल मोदी जी बोलेंगे कि मैं तुम्हारे अकाउंट से सारे पैसे निकाल रहा हूँ, किसी के पास कोई चॉइस नहीं है, कोई प्रॉब्लम नहीं, हम्म, कोई प्रॉब्लम नहीं, राइट? नहीं आ रहा है ना, तो कोई तो कह रहे सर कोई प्रॉब्लम नहीं, लेकिन पता है कि नहीं होने वाला है, उनके अकाउंट में पैसा ही नहीं होगा। अच्छा, आप में से कोई ये मत करना कि अभी ना वो 3 बजे से CMs के साथ उनकी मीटिंग चल रही है, तो पता चला कि सर कहीं आपको सूत्रों से तो खबर नहीं मिल गई, तो अभी जाके ATM से मैं पैसे निकाल देता हूँ। So the secret is कि when you smile, जब आप smile करते हो तो आपके मन में कभी कोई negative thought आ ही नहीं सकता, impossible है, वो दरवाजा बंद है। और जब आप मुंह लटका के रहते हो, हर समय grumpy रहते हो, तो कभी positive thought आ ही नहीं सकता, उसका भी दरवाजा बंद है। तो आपके ऊपर choice है कि आप कौन सा दरवाजा खोल के रखना चाहते हो। So if you're smiling,
यू विल ऑलवेज हैव पॉजिटिव थॉट्स एंड इफ यू आर ग्रम्पी यू विल ऑलवेज हैव नेगेटिव थॉट्स. ये ऑब्जर्व करना. अभी मैंने स्टार्टिंग में बोला था कि ना कितने जने हंसते हैं, हंस रहे हैं कि नहीं हंस रहे हैं, एंड व्हाई स्माइलिंग इज इम्पोर्टेंट. कभी कभी ना नकली वाली स्माइल लेके बैठे रहना इंस्टेड ऑफ हैविंग ए ग्रम्पी. कभी कभी शक्ल इतना हो गया कि ऐसा लगता है ये स्माइल क्या चीज होती है ना, ये स्माइल क्या चीज होती है. और कभी कभी मैंने लोगों को देखा है कि 50 बार सेल्फी लेंगे और फिर जो सबसे अच्छा वाला सेल्फी है उसी को पोस्ट करेंगे, उससे पहले 50 सेल्फी ले चुके होंगे क्योंकि ये अपने शक्ल को ही पसंद नहीं आते. तेरे मेरे इनके टिंकरे ना हर एंगल से सेल्फी लिया जा रहा है जस्ट टू फाइंड दैट परफेक्ट स्माइल. क्यों स्माइल करना भूल चुके हैं, राइट? सो स्माइल, नो दिस टेक्निक. एंड कभी भी स्ट्रेसफुल सिचुएशन में होते हो, वन थिंग दैट इमीडिएटली हेल्प इज 10 डीप ब्रेथ, 10 लंबी सांसें. आंख बंद करके अगर आप लेते हो तो उस क्षण के लिए आप, इट इज लाइक दैट कैप्सूल. तो हम लोग क्या करते हैं स्ट्रेस मैनेजमेंट सेशन में, कहते हैं कि यार ना स्पेशली विद पीपल हु स्मोक्स, तो हम लोग कहते हैं कि हम भी सिगरेट पीते, तुम भी सिगरेट पीते, हम भी सिगरेट पीते हैं. तो हम लोग ऐसे सिगरेट पीते हैं, सिगरेट है नहीं लेकिन ऐसे 10 लंबी सांसें लेते हैं. नहीं सर, हम नहीं पीते. मेरे को पता है सब नहीं पीते हैं, लेकिन कभी इसको ना एक्सपीरियंस करना. सिगरेट को छोड़ के 10 बार सांसें लो सिगरेट के तरीके से, एकदम लंबी सांसें. जैसे जो लोग सिगरेट पीते ना लंबी सांस नहीं लेते और फिर धुआं छोड़ता, तो डू दैट विदाउट सिगरेट. उसका इम्पैक्ट उतना ही है, शरीर बच जाता है, पैसा बच जाता है और इम्पैक्ट डबल होता है. सो एनीबडी हु इज स्मोकिंग कैन शेयर इट सेपरेट फीडबैक टू मी कि एक्चुअली में होता है कि नहीं होता. जरा लॉट ऑफ ना कॉलेज गोइंग स्टूडेंट्स जिन्होंने तो मेरे को बोला है कि सर होता है, सिगरेट पीना बंद कर दिया हमने, ये इम्पैक्ट तो लिटरली सर डबल होता है. और एकदम उसी स्टाइल से करना होगा, एकदम ना जैसे सिगरेट पीते ना ऐसे ही, तो सांस को रोको, 10 बार करो एंड सडनली यू विल फील कि ना स्ट्रेस शायद कहीं गायब हो गया कुछ देर के लिए. पावर कैप्सूल. सो थैंक यू सो मच टू ऑल ऑफ यू ना, इट वाज वंडरफुल इंटरेक्टिंग विद ऑल ऑफ यू द वे यू हैव पार्टिसिपेटेड. Thanks to Digi Saksham and its team for giving me this opportunity to take this session. And you all stay safe, well. I personally do a lot of prayers, so love, blessings to all of you.